हेलो फ्रेंड्स, आज मो कलरार गोटे नुआ रेसिपी नहीं आसी। जो मैंने कलरा खाऊ ना से मैंने भी कलरार यही रेसिपी को बहुत ही पसंद करेंगे। यही उपाय थे बनातु, देखिए कलरा खाइबा को एते भी पिता लगभग और टेस्ट भी बढ़िया लगे। तो चलते बनवा स्टार्ट करवा। प्रथम कड़े में पानी नहीं जाइए, एबे कलरा को देदबा। मुझे 250 ग्राम कलरा नहीं, तापर दुईटा टमाटो को एमती प्लस भली ऊपर हल्का कट कर देदबा। तापर किसी सुखिला लंका नहीं, लंकार मंजी गुड़ाक मुझे बाहर कर नहीं, ना सुखिला लंका गुड़िक बहुत राग लगे। तापर गोटे छोट चामच लुण देदबा और अधा छोट चामच हल्दी गुंड देदबा। एबे गैस रो फ्लेम को मीडियम में रखी 4 ରୁ 5 मिनिट आम बॉयल करनबा, जहाँ फल कलरार पितालिया अंश कमिजिव और कलरा खाइबा को भल लगे। एबे देखंतु 4-5 मिनिट हो गलानी, टमाटो मध्य सॉफ्ट हो जाइए और कलरा मध्य हल्का सिझी जाइए। एबे गैस रो फ्लेम को ऑफ करबा और गोटे प्लेट को यही सब बाहर करनबा। एबे टमाटर ऊपर चोपाटा को आम बाहर करनबा। तापर गोटे मिक्सिंग जार रे टमाटो को देदबा और ता सहित सुखिला लंका देदबा। एबे यार गोटे पेस्ट बनैनबा। तो फ्रेंड्स, एबे पेस्ट रेडी हो गला। एबे एटा को साइड रे रखिबा। एबे देखंतु कलरा भी एटी ठंडा हो जाइए। एबे एटा को आम कट करनबा। आपण निज पसंद अनुसार कलरा को काटी परिबे। मते कलरार मंजी पसंद नुहे, तो मु मंजी गुड़ा को ये बाहर कर दूची, किंतु आपण जदि रखा चाहते तो निश्चित भाव रखिपारे। तो मु कलरा को ये छोट छोट पीसेस रे काटी नहीं और मंजी गुड़ा को बाहर करनेली। एबे चलते आपको फ्राए करवा। तो से कड़े में 3 ରୁ 4 चामच तेल नहीं गली। एबे कलरा को ऐड करवा और मीडियम टू हाई फ्लेम रे कलरा को हल्का गोल्डन कलर आसवा जाए फ्राए करनबा। तो फ्रेंड्स, पाखापाखि 4-5 मिनिट हो गलानी। कलरा भल भाव ये फ्राए होकी हल्का गोल्डन कलर आसी जाइए। एबे आमे कलरा को गोटे प्लेट को बाहर करदबा। तापरे मु गोटे आलू नहीं, आलू को भल भाव धोईकी चोपा छड़े देथिली और ताको पतला पतला स्लाइसेस रे मु काटी नेथिली। एबे ये आलू स्लाइसेस को मध्य मीडियम टू हाई फ्लेम रे हल्का गोल्डन कलर आसीबा जाय आमे फ्राई करनबा। आलू भी एठी फ्राई हे गला। एबे आमे आको बाहर करनबा। एबे एही बळका तेल रे आमे मसला डा रेडी करिबा। तो प्रथमे 2 पिंच हेंगु ऐड करिबा। तापरे आधा छोट चामच जीरा दे दबा। एबे गोटे छोट चामच क्रश्ड पान मधुरी ऐड करिबा। एबे 2 ରୁ 3 मिनिट बास्ना आसबा जाय आमे फ्राई करनबा। तापरे 2टा मीडियम साइज रो पियाज को काटिकी दे दबा। पियाज हल्का गोल्डन कलर आसिया पर्यंत आमे फ्राई करबा। तापरे एबे एथिरे 1.5 चामच अदा रसुण पेस्ट दे दबा। आको पियाज सहित भल भाव गोल्डन कलर आसबा जाय आमे फ्राई करनबा। तो फ्रेंड्स, एठी देखंतु बढ़िया गोल्डन कलर आसी जाइए। एबे एथिरे टमाटो और लंकार पेस्ट को दे दबा। आको भी पियाज सहित भल भाव मिसेई के आमे मसला को भल भाव कसी नबा। एबे आमे एथिरे पकेबा गोटे बड़ चामच धनिया गुंड, आधा छोट चामच गरम मसला पकेबा। तापरे गोटे छोट चामच आमचूर पाउडर पकेबा। आमचूर पाउडर जेकोसी ग्रोसरी स्टोर रे आपण मानको मिल जिवो। तापरे गोटे छोट चामच कसुरी मेथी पकेबा। एबे सब जिंस को भल भाव मिसेई कसी नबा। एबे आको कवर करिक 2 ରୁ 3 मिनिट जाए मसला को सिझिया पई छाड़ी दबा। तो ये देखो मसला भल भाव कषि जाइए। एबे एथिरे 3 ରୁ 4 चामच फ्रेश क्रीम ऐड करबा। आपको भी मसला सहित भल भाव मिक्स करनबा। फ्रेश क्रीम टिके ऐड कले ग्रेवीर टेक्सचर और टेस्ट 2 गुणा बढ़ी जिवो। तो एबे आमे को पुणी थरे कवर करिकी मसलार तेल अलग हवा पर्यंत कषिबा। एठी देखंतु मसलार कलर केते बढ़िया आसीची और बढ़िया बास्ना मध्य आसुची। एबे एथिरे आमे कोन करबा, फ्राई करी रखितिबा कलरा और आलू को दे दबा और स्वाद अनुसार लुण पकेबा। तापर 2 मिनिट पर्यंत कलरा को मसला सहित भल भाव कषि नबा। एबे मु एथिरे आधा ग्लास पानी दे देबी। पानी आपण निज हिसाब रे ऐड करंतु। जदि आपण को हल्का ग्रेवी दरकार तो गोटे ग्लास पानी दियंतु, आ जदि ड्राई वर्जन चाहचंती तो आधा ग्लास पानी देले भी चली जिवो। तो एबे आमे कढ़ाई को कवर करी किछि समय पय सिझिया को छाड़नबा। जेहेतु कलरा और आलू को आमे आगरु फ्राई कर नेथिले तो 60% ऑलरेडी सिझि जाइछि। तो एबे बस 5 ରୁ 6 मिनिट ही सिझिया को लागिवो। तो एबे देखंतु 5 मिनिट हे गलानी। मसला मध्य भल भाव सिझि जाइछि और कलरा आलू मध्य भल भाव सिझि जाइछि। एठी मु देखै दउछि, देखंतु कलरा एठी परफेक्टली सिझि जाइछि। तो जो माने कलरा खाउ नाहंती सेमाननको भी एटा बहुत ही पसंद आसीबो। एबे एथिरे किछि कटा धनिया पत्र ऐड करिबा। तो फ्रेंड्स, एबे एटा बनिकी कंप्लीटली रेडी हे गला। एबे एटा को आमे प्लेट को बाहर करनबा। तो आपण माने भी थरे एमिति कलरा रे ट्राई करंतु, निश्चित भाव आपण को भल लागिबो। खाया पय तो बहुत ही टेस्टी लागिबो एटा और बहुत ही यूनिक रेसिपी एटा। जदि वीडियोटी भल लागिला तेबे लाइक, कमेंट और शेयर करंतु और निज फ्रेंड्स और फैमिली सहित ए वीडियो को शेयर करंतु। देखाबो पुणी गोटे नया वीडियो रे। रहिले जय जगन्नाथ।